हाय हेलो वेलकम टू द रॉयल किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ साउथ इंडियन रेसिपी टोमेटो रसम। ये साउथ इंडियन में बहुत फेमस है। चलिए अब हम वीडियो के अंदर चलते हैं। चलिए मेथड देखते हैं। मैंने गैस ऑन करके एक पैन रख दिए। पैन गर्म हो जाने के बाद उसके ऊपर मैंने हाफ टी स्पून पेपर सीड डाले हैं। ये देखिएगा गोल मिर्ची है ये, और हाफ टी स्पून सौंफ और हाफ टी स्पून जीरा। इन सबको अच्छी तरह से भून लेते हैं। लो फ्लेम में रख के अच्छी तरह से हम भून लेते से। ये देखिएगा इस तरह, ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए, हल्का गर्म होने से बस है। ये देखिएगा इस तरह मिला लेते हैं। ये देखिएगा गरम हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसे हम कूट कर पाउडर कर देते हैं। ये देखिएगा मैंने इसमें डाल के इसे कूट लेती हूँ। मिक्सी जार में डाल के भी पीस सकते हैं, लेकिन उसमें पीसने से उतना हमें स्वाद कम पड़ेगा, टेस्ट वगैरह कम रहेगा। इसमें कूट कर डालेंगे तो बहुत टेस्ट रहेगा। दोस्तों आप इस तरह का बना के देखिएगा। ये देखिएगा मैंने एक गिलास पानी ली है, उस पर मैंने टमाटर को अच्छी तरह से निचोड़ दी। ये देखिएगा, ये हम मिक्सी जार में डाल के भी पीस सकते हैं, लेकिन मैंने पहले ही बताया है मसाला भी मिक्सी जार में पीसने से अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए मैंने हाथ से इस तरह निचोड़ दिए हैं। ये देखिएगा इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब मैं एक पैन पर तेल डाल देती, कुकिंग ऑयल डाल के उसके ऊपर मैं राई डाल देती हूँ। एक हाफ टी स्पून राई डाल के 2-3 मूंग का दाल डाल देती हूँ। फिर मैं करी पत्ता उसके ऊपर डाल दे, 5-10 करी पत्ता डाल के अच्छे से पकने दे देते। फिर मैंने लाल मिर्च लिए हैं, देखिएगा 4-5 लाल मिर्च लिए हैं, इसे भी इसमें डालकर अच्छी तरह से मैं पका लेती हूँ। ये देखिएगा रसम में ये सब डालने से ही स्वाद है। आप बना के देखिएगा ज़रूर। साउथ इंडियन में बहुत फेमस है। खाना में अगर रसम नहीं होएगा तो खाना अधूरा ही है उन लोगों का। ये देखिएगा अब हम इस पर जो टमाटर जो पानी रखे थे उस पर डाल देते हैं। आपको जितना ज़रूरत है पानी उस तरह रख सकते हैं। मैं इस पर एक हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डाली हूँ और एक हाफ़ टी स्पून नमक। इसमें ज़्यादा सामान का ज़रूरत भी नहीं है, एकदम इजी है, सिंपल है। आप आराम से घर पर बना सकते हैं, बहुत हेल्थी भी है ये। आराम से हफ्ते में 2 बार बना के आप ये खाने का साथ लेंगे तो बहुत अच्छा है। अब मैं इसके कूट कर रखी थी जो मसाले, जीरा, सौंफ और गोल मिर्ची, इस पर डाल देती हूँ। आप हफ्ते में 2 बार लेंगे तो बहुत अच्छा है, सर्दी खांसी सब चले जाएगा। ये देखिए मैंने लहसुन कूट कर रखे हैं, वो भी डाल देती हूँ इस पर। ये रसम में लहसुन और गोल मिर्ची, सौंफ, जीरा का ही बहुत खुशबू है। और बारीक कटा धनिया पत्ती डाल देती हूँ। इन सबको डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये देखिएगा क्या बढ़िया सा लग रहा है टमाटो रसम। आप बना के देखिएगा दोस्तों, बहुत पसंद आएगा। थोड़ी देर हम बंद करके रख देते से। फ्रेंड्स आप बना कर देखिएगा ज़रूर। चलिए अब हम एक बाउल पर सर्व कर लेते हैं। ये देखिएगा क्या बढ़िया सा लग रहा है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, और हमें बताइएगा कैसा लगा करके। ये देखिएगा फ्रेंड्स,
अब मैं इस पर टॉपिंग के लिए धनिया पत्ती डाल देती हूँ। ये देखिएगा। थैंक यू। लाइक दी वीडियो, शेयर टू योर फ्रेंड्स। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा।